करतल ध्वनि से बैन वेद भारती फ्रॉम लुधियाना श्री श्री एक हजार आठ ओम शांति परम श्रद्धि पूज्य दादी जी एवं उनकी कृपा पात्र जो लोग सात्विक जीवन को लेकर यहां शांति और आगे के लिए सदगति ये सारा वातावरण देखते हुए ऐसा लगता है धरती पर ही स्वर्ग है कहा स्वर्ग को ढूंढने जाओगे मैं तो केवल यहां का वातावरण जो देख रही हूं देख करके बहुत प्रसन्नता होती है जो शांति आनंद मस्ती आध्यात्म में है पवित्र जीवन जीते हुए शुद्ध सात्विक भोजन करते हुए मेहनत ईमानदारी की कमाई करते हुए जिनको जीना आ गया है और जीवन के प्रत्येक स्वास्थ्य में जिस मालिक ने हमको मनुष्य का शरीर देकर भेजा है हम उसके धन्यवादी बनकर जीते हैं मैं समझती हूं उसका जीवन सफल है मेरी प्यारी आत्माओं, आप सब बहुत भाग्यशाली हैं आपको ऐसी दिव्य विभूतियों का सानिध्य प्राप्त हुआ है जिनके सानिध्य से जिनके वाइब्रेशन से जिनके दर्शन मात्र से हमको ऊर्जा मिलती है और आगे बढ़ने के लिए प्रेरणा मिलती है उनके जीवन को देखकर मैं ऐसा विश्वास करती हूँ शब्दों से किसी को सुधारा नहीं जा सकता हम अपने व्यक्तिगत जीवन को प्रैक्टिकल रूप में महान बनाए जीवन में एक ऐसी शपथ कि मैं कभी भी किसी के दुख का कारण नहीं बनूंगा मेहनती उद्यमी पुरुषार्थी बनकर सब के सबके सुख का साधन बनूंगा दूसरी बात जो कुछ भी मुझे मालिक ने दिया खाने को पहनने को समाज में मान सम्मान इज्जत सब ये कहीं होमे ना आए अभिमान ना आए हंकार ना आए ये सब उस मालिक की कृपा है सदाव ही हम परमात्मा के धन्यवादी बनकर के परमात्मा के चरणों में ये प्रार्थना करेंगे बाबा ने जो कुछ धरती पर आकर इन महान देवियों को दादियों को आपके सामने एक उदाहरण के रूप में पेश करके ये बताया कि हम अपने जीवन के द्वारा पहले अपने जीवन को स्वर्ग बना सकते हैं लेकिन जब हम पवित्र जीवन जीते हैं और सबकी सेवा करने की भावना रखते हैं और कभी भी किसी का बुरा चिंतन नहीं करते हैं और हर स्थिति में हमको अपना मालिक है आत्मा में सदाव परमात्मा की अनुभूति होती है मैं समझती हूँ इससे बड़ा स्वर्ग तो क्या ये बैकुंठ है इस बैकुंठ को देख करके हृदय गदगद होता है मैं प्रणाम करूंगी दादी जी के चरणों में और सभी दीदियों को बहुत बहुत क्या कहूँ मेरी बहने हैं और आप सबके लिए शुभकामना करूंगी इसी तरह हमारे जीवन में सादगी पवित्रता पुरुषार्थ और प्रभु चिंतन बना रहे हरिओम